खुलेगी। कौन सा? ये लाल वाली। माइक थोड़ी तेज बोलो। ये माइक के हिसाब से खुलेगी जी आवाज़। ठीक है, इसके बाद इतने रखना अपने को। अच्छा। ये आपकी वॉइस के हिसाब से, ये अपने ने ये हाइस हो गई, ये बेस हो गया और ये हो गई मिड। ये अपना हो गया वाइट वाले इको। जी ठीक, सेम थीम ऐसी कैसी यहाँ तक चलेगी जी। अभी हो गया अपना आर्गन या पेड़। नीचे लगेगी पिन। हाँ, तो इसके अंदर नीचे लगेगी पिन और उसका सबको लेवल में कर देना। बस सिर्फ इसके अंदर इको नहीं डालना अपने को। अच्छा। इको नहीं डालना जी इसमें भी ऐसा कैसे रहेगा। जी अभी आ गया अपना ढोलक का बेस। जी। तो इसको ढोलक करना अपने को भारीपन लाना है। तो इसके अंदर मिड काट दी, बस ओनली सिर्फ इसके अंदर बेस खुला रहेगा। अच्छा। मिड भी काटनी पड़ेगी, एचएफ भी काटनी पड़ेगी। अच्छा। ठीक, ये और इको तो रहने नहीं इसके अंदर। जी। उसके बाद आ गई अपनी चाटी। जी। चाटी अपने चाहिए जैसे पतली, तो उसके अंदर हाइस खोल ली, बेस पूरा ख़त्म करना है इसके अंदर का। जी। और मिड को लेवल में सेंटर करना है। जी। इसके अंदर भी इको नहीं रहेगा, बस इसके अलावा कुछ भी नहीं करना है। और ये इधर आप अपना आ गया मास्टर। जी। इसको अपन को इतना खोलना है। अच्छा, मास्टर बटन। हाँ जी, दोनों मास्टर क्यों है? लेफ्ट राइट के? लेफ्ट राइट। अच्छा। इस पे अपने राइट पे डलिए चीलम और लेफ्ट पे डलिए अपने चारों स्पीकर। अच्छा। और ये हो गया अपना इको। इसको अपन जितनी बार घुमाएंगे, मतलब इतना घुमा दिया तो आपके बाद में हेलो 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 जी ये आएगा। इसका फीडबैक आएगा कि कितनी बार अपने को रिपीट करना उस आवाज़ को। और ये हो गया इको की सेटिंग कि इफेक्ट कैसा चाहिए अपने को। जी, जो सबको इफेक्ट जो कर देगा। हाँ। अच्छा, इसे ज़्यादा खोल दिया और इन्हें नहीं खोला तो भी ये बढ़ा देगा? हाँ, इन्हें बड़े टिका दो, बस ये है अपना मेन चीज़। अच्छा। इसको अपन ने ज़्यादा बढ़ी तो अपने आवाज़ भी फटेगी जी। अपना साउंड भी बेकार चलेगा जी। और बाई चांस साउंड उड़ भी सकता है। अच्छा। ये मास्टर बटन है जी, इसलिए अपने को यहीं से कंट्रोल करना है। जी। बस। और सीटी आए तो क्या करना? सीटी आए तो उसको हल्का सा कम कर लो। अच्छा, सीटी कौन बटन देता है? ये देते हैं सीटी। क्या नाम? गेन लिखा है इसके ऊपर। गेन। हाँ, गेन सीटी मारता है। हाँ। और इसके नीचे ये लो क्या लिखा? ये बेस है। लो बेस का काम हाँ। करता है। और उसके नीचे ये मिड। ये हाइस का काम। ये मिड क्या? बीच में जो आवाज़ देती है ना, हाँ, सबको लेवल करके चलाता है मिड। मिड माने लेवल करता है। हाँ। और क्या इफेक्ट है इसका? इसका इफेक्ट ये है कि जैसे अपनी आवाज़ में पूरी क्लियरिटी आएगी इससे। क्लियर आवाज मिड करता है। हाँ, पतली के लिए ये लिखा है गेन। हाँ। गेन पतली करता है, मिड अपनी आवाज़ क्लियर करता है। क्लियर। और बेस वजनदारी भराव। हाँ जी, भराव बेस देता है। और उसके नीचे इको। ये उसके नीचे इको दोहराता है। और ये पेन लिखा है तो इससे पेन लेफ्ट राइट चलता है। पेन मतलब जैसे अपने लेफ्ट राइट स्पीकर लगे तो उस हिसाब से अपन ने बीच में सेट कर दिया इसको। लेफ्ट राइट बारे बीच में चले। हाँ, इस पे पेन पे। जी। और ये ऊपर नीचे ये दो क्यों दिए गए हैं? ये ऊपर वाले पर अपने लिखे माइक। तो इस पर अपने जितने माइक लगाना अपने को। हाँ, ऊपर लगे। ऊपर माइक लगेगा, अपने को पेड और आर्गन देना है। हाँ। तो नीचे वाले पे लगेगा। अच्छा, लाइन में। हाँ, ठीक। और ये रिटर्न देने के लिए वापस से किसी डिग्गी में पिन लगा दो, जैक पिन। हाँ। रिटर्न। और ये सेंड। दोनों उसका ही है। सेंड का। अच्छा। हाँ। सेंड माने किसी चीज़ को भेजना। इसकी चीज़ ज्यों की त्यों दूसरे में चला देना। ठीक है। और इनका क्या सिस्टम? इनसे कोई प्रभाव पड़ता है? इससे कुछ नहीं, इसको करके चालू करो। इनसे कोई प्रभाव? कुछ भी प्रभाव नहीं। मिक्सर सब ले लेता। उस पे ही रहती है मिक्सर पे सब। इनका कोई मतलब नहीं। कोई मतलब सीबे मास्टर है। हाँ। ये बक्सों को चला। बक्से के बस को इतना खोल लो। ये इसका मास्टर, इसको इतना कर लो। बाकी सबका मिक्सर करेगा। अच्छा। इसका कोई काम नहीं। अच्छा, सब वही करेगा। सिर्फ सप्लाई करना काम करेगा। अच्छा, तो इसमें खोले ना खोले कोई प्रभाव नहीं? कोई प्रभाव। अच्छा, और पीछे ये क्या करता है? पीछे ये अपनी चीलम की डोरी लेगी। हाँ। अगर अपने यूनिट मैचिंग है हाँ। तो लाल वाले पे लगा दो। जैसे उसका माइनस आ गया कम पे और प्लस आ गया तो 100 वाट पे। जी। ठीक। तो कॉमन मतलब अर्थ फेस। अर्थिंग। और ये फेस। अच्छा, और 70 पे लगाए तो? 70 पे भी चलेगा। अच्छा, 70 पे कम चलेगा? हाँ, प्रेशर कम निकालेगा। अच्छा। और 100 वाट पे उसके अंदर करंट ज़्यादा जाएगा तो अच्छा बोलेगा वो। अच्छा। और मैचिंग यूनिट का ये से जितना करंट जाएगा तो अच्छा बोलेगा वो। अच्छा। और ये अक्स पे डाल के रखा अपन ने, अक्स फर्स्ट पे, तो यहाँ से आगे से अपना अक्स फर्स्ट लिखा है। एक नंबर। उससे पूरी अपनी चीलम चलेगी पूरी। अच्छा। और ये अपना हो गया
स्पीकर का जो माइनस है हाँ। वो लग गया काले पे, और स्पीकर का जो प्लस है वो लग गया लाल पे। अच्छा जी। और इसकी हो गई जेक। जहाँ में एक ही जैक है। हाँ। अच्छा जी। और कोई सावधानी विशेष? और ये हो गया मिक्सर। इससे इसका नट खोल लेना, मिक्सर पूरा बाहर जाएगा ये जी। एडोप्टर वाला हो जाएगा इसका। और ये अपना हो गया पावर स्टेबलाइजर नीचे का। हाँ पावर प्लस उसका आउटपुट मतलब इसका सब जोड़ो, एक फिक्स कर दिया भैया ने। अच्छा आउटपुट अपने को वहाँ पे जो तार जोड़ना, हाँ अपने बोर्ड में करंट आउटपुट माने बोर्ड में देना। हाँ। और इनपुट माने अंदर लेना। हाँ उधर से अपन ने इनका उधर से आउट कर दिया। हाँ इन माने लिया, आउट माने दिया। ये स्टेबलाइजर का हो गया। और कुछ इसमें सेटिंग विशेष? कुछ भी नहीं हो गया। ठीक है।